अभी जो हम आपको दिखाने जा रहे हैं 02251 पटना नई दिल्ली वंदे भारत एक्सप्रेस स्पेशल एक्सप्रेस है। ये देखिए आ रही है हाई स्पीड ट्रेन इंडियन रेलवे की। ये देखिए गाड़ी ज़्यादातर खाली है, पूरे डब्बे इसके कोचेस जो है ये खाली है। तो ऐसी ट्रेन चलाने से क्या फ़ायदा।